गहरा जंगल हमेशा जिंदगी से भरा रहता था। हर तरफ सब्जा ही सब्जा था। दरख्तों की शाखें एक दूसरे से बातें करती महसूस होती, परिंदों की चहचहाहट फिजा में घुली रहती, नर्म घास जमीन पर मखमल की तरह बिछी होती और एक शफाफ नदी खामोशी से बहती हुई दिल को सुकून देती थी। सूरज की किरणें दरख्तों के पत्तों से छनकर जमीन पर ऐसे गिरती जैसे सुनहरी रोशनी का जादू बिखर गया हो। इसी हसीन जंगल में एक नीला तोता रहता था। उसका नाम नीलू था। नीलू के पर नीले समुंदर की मानिंद चमकते थे। जब सुबह या शाम की हल्की सी जामुनी रोशनी उसके परों पर पड़ती तो यूं लगता जैसे आसमान का कोई रोशन टुकड़ा उड़ता हुआ जंगल में आ गया हो। लेकिन नीलू की असल पहचान उसके खूबसूरत पर नहीं थे, बल्कि उसकी आवाज थी। नीलू की आवाज में एक अजीब सा जादू था। जब वो गाता तो हवा जैसे सांस रोक लेती, नदी की लहरें आहिस्ता हो जाती और जंगल के तमाम जानवर खामोश होकर उसकी आवाज में खो जाते। इसी वजह से जंगल के सब जानवर उसे मोहब्बत से मौसीकारे अमन कहते थे। एक दिन की बात है, सुबह का वक्त था। सूरज अभी पूरी तरह निकला नहीं था, मगर रोशनी पूरे जंगल में फैल चुकी थी। नीलू एक ऊंची शाख पर जा बैठा। उसने आंखें बंद की और गाना शुरू कर दिया। उसकी आवाज फिजा में फैलते ही जंगल खुशी से झूम उठा। हिरन के नन्हे बच्चे उछलते हुए उसके करीब आ गए। बंदर खुशी से तालियां बजाने लगे। चिड़ियां उसके साथ ताल में ताल मिलाने लगीं। नीलू ये सब देखकर मुस्कुरा रहा था, क्योंकि उसका दिल यही चाहता था कि उसकी आवाज सबके दिलों को जोड़ दे। लेकिन अचानक सब कुछ बदल गया। नीलों का गाना अभी फिजा में गूंज ही रहा था कि परिंदे खामोश हो गए। हवा रुक गई, पत्ते तक हिलना बंद हो गए। जंगल पर एक अजीब सी खामोशी छा गई। नीलों ने फौरन महसूस किया कि कुछ ठीक नहीं है। इसी लम्हे एक खौफनाक चीख पूरे जंगल में गूंज उठी। आवाज इतनी जोरदार थी कि जमीन कांप गई। जानवर घबराकर इधर-उधर भागने लगे। बंदर फौरन दरख्तों पर चढ़ गए। हिरन अपने बच्चों को सीने से लगाकर खड़े हो गए। नीलो ने घबराकर पूछा, क्या हुआ? सब इतने खौफजदा क्यों हैं? तब एक बूढ़ी चिड़िया कांपती हुई आवाज में बोली, नीलो, जंगल के पार एक काला साया जाग उठा है। साया राक्षस वापस आ गया है। ये नाम सुनते ही जंगल में खौफ की लहर दौड़ गई। साया राक्षस एक पुरस्रार मखलूक था। न वो पूरा जानवर था और ना ही मुकम्मल धुआं। वो अंधेरे से बनता था और गुस्से से ताकत हासिल करता था। जो भी उसकी चीख सुनता, उसका दिल खौफ से भर जाता। कहा जाता था कि वो एक गहरी तारीक गार में रहता है। जब वो जागता और चीखता है तो उसकी आवाज पहाड़ों से टकराकर पूरे जंगल में फैल जाती है। नीलो के दिल में हल्की सी कपकपी दौड़ गई, मगर उसने खुद से कहा कि सिर्फ खौफ से कुछ हल नहीं होगा। उस रात नीलू देर तक जागता रहा। उसके जहन में एक ही सवाल गूंजता रहा, क्या मैं सिर्फ गाने के लिए पैदा हुआ हूँ, या मेरी आवाज किसी अंधेरे दिल को रोशनी भी दे सकती है? अगली सुबह नीलू ने एक बड़ा फैसला कर लिया। वो अकेला ही उस गार की तरफ रवाना हो गया जहां साया राकश रहता था। जंगल के जानवरों ने उसे रोका। सब ने कहा, नीलू मत जाओ, वो बहुत खतरनाक है। मगर नीलू ने नरमी से कहा, अगर मैं भी खौफ में जीऊं तो मेरी आवाज का मकसद क्या है? गार के करीब पहुंचते ही फिजा सर्द हो गई। अंधेरा इतना गहरा था कि रोशनी भी जैसे पीछे हट गई हो। जैसे ही नीलू ने गार में कदम रखा, एक गरजदार आवाज गूंजी, कौन मेरी नींद खराब करने आया है? दो आग जैसी आंखें रोशन हो गईं। धुएं जैसा जिस्म आहिस्ता आहिस्ता एक खौफनाक शक्ल इख्तियार करने लगा।
लंबी बाहें, स्याह धुंध और लर्जा देने वाली आवाज, यही साया राकश था। नीलू डरा जरूर, मगर भागा नहीं। उसने हिम्मत से कहा, मैं नीलू हूं, जंगल का दोस्त, मैं तुम्हें रोकने आया हूं। साया राकश जोर से हंसा और बोला, छोटे परिंदे, मैं तेरी आवाज छीन लूंगा। उसने एक खौफनाक चीख मारी। गार लरजने लगा। नीलू जमीन पर गिर पड़ा। उसके परों में दर्द भर गया। मगर नीलू उठा। उसने आंखें बंद की और गाना शुरू कर दिया। नीलो का गाना नर्म था, मीठा था और मोहब्बत से भरा हुआ था। आवाज की लहरें नीली रोशनी बनकर गार में फैलने लगीं। अंधेरा आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगा। खौफ पीछे हटने लगा। साया राक्षस ने चीखने की कोशिश की, मगर उसकी अपनी आवाज उसे तकलीफ देने लगी। वो कमजोर पड़ गया और बैठ गया। उसके जिस्म की सियाही पिघलने लगी। वो आहिस्ता से बोला, मैं चीखता हूँ क्योंकि मैं अकेला हूँ। मुझे लगा सब मुझसे नफरत करते हैं। नीलो ने नरमी से कहा, कोई भी अकेला नहीं होता जब मोहब्बत हो, और आज से मैं तुम्हारा दोस्त हूँ। अचानक गार रोशनी से भर गई। साया राक्षस अंधेरे से नूर में बदल गया। दोनों बाहर आए। पूरा जंगल हैरत ज़दा था, फिर खुशी से भर गया। शेर आगे बढ़ा और बोला, नीलो, तुमने लड़ाई नहीं की, तुमने दिल जीत लिया। उस रात पूरा जंगल जुगनुओं की रोशनी से जगमगा रहा था। सबने एक आवाज में कहा, नीलो हमारा सफीरे अमन है। नीलो मुस्कुराया और एक आखिरी गाना गाया, प्यार, दोस्ती और अमन का गाना।